हटाओ, ये बहुत छोटा लग रहा है। ठीक है, इसे देखो। ये उतना भी सुंदर नहीं है। मैंने तुमसे कहा था कि 20 उम्र के लड़के दिखाना, लेकिन तुम मुझे 25 की उम्र के लड़के दिखा रहे हो। तो फिर इसे देखो। मुझे एक लंबा, हैंडसम और जवान लड़का चाहिए, कोई दिखावा करने वाला नहीं। अरे ये देखो, तुम्हारे टाइप का लड़का जिसे घर का सारा काम भी आता है। ठीक है, इसे डन करो। शादी करने के बाद तुम्हें अपनी नौकरी छोड़नी होगी और घर संभालना होगा। मैं अपनी नौकरी से खर्चा चलाऊंगी। वादा करती हूँ तुम्हें मेरे प्यार की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। मैं तैयार हूँ। मुझे भी ऐसी ही लड़की चाहिए थी जो सिर्फ मुझसे प्यार करे। अमन के आने के बाद मेरा जीवन पहले से ज्यादा अच्छा हो गया था। पूजा उठ जाओ, मैंने तुम्हारे लिए नाश्ता बनाया है। तुम खाना खाओ, मैं गंदे कपड़े धोकर आता हूँ। मुझे अब काम की टेंशन लेने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि अमन मेरा सभी चीजों में हाथ बटाने लगा था। तुमने इतने सारे कपड़े क्यों खरीदे हैं? मौसम चेंज होने वाला है, इसलिए मैंने कपड़े महंगे